करना है हमको टास्क पूरा, जो कि ये भैंस गाय और उनके बच्चों को सभी कुछ जा रहा है पानी डालने का। तो और ये देखो भाई, मेरे को देख के एकदम से डर गया। और बिट्टू की हाल मोजा में, सब्सक्राइब की तो बोल दे ब्रो। ओके ओके, इसने बोल दिया, ठीक है भाई। माता जी ने बोल दिया है कि सब्सक्राइब करने का तो करने का। और ये हमारे हैं प्यारे प्यारे छोटे छोटे एनिमल्स। और अभी करते हैं हमारा टास्क पूरा एंड मिलते हैं वापस से